आज है डे 2 छोटी छोटी कोशिशें बड़ा मुकाम पाने का दूसरा दिन। आज थोड़ा सा लेट हो गया है क्योंकि घर का काम भी रहता हुआ है और आज हमने टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट किया। हमने कंप्यूटर ऑन किया। यहाँ पे हमने टाइपिंग टेस्ट सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे हमने टाइप किया, टाइपिंग स्पीड सेलेक्ट किया और ये रहा हमारा टाइपिंग का पहला पेज। यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया है टाइपिंग टेस्ट का सबसे मीडियम, मतलब नहीं सबसे इजी, फिर हम मीडियम करेंगे, फिर हार्ड करेंगे। ऐसे सीक्वेंस बनाया है मैंने। सीक्वेंस वाइज करेंगे तो सब कुछ पॉसिबल हो सकता है। फिर सी के लेटर ज़्यादा आएंगे, डी के लेटर ज़्यादा आएंगे, वो सब भी प्रैक्टिस करूँगी मैं, सारे प्रैक्टिस। तो चलिए अभी देखते हैं कि हमारा टाइपिंग टेस्ट में सबसे ईजी में क्या परफॉर्मेंस रहा कल से। तो अगर ख़राब रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं फिर से करेक्ट करूँगी, मैंने बोला ही है। रिज़ल्ट देखते हैं अब हम अपना। तो अभी हमारा जो रिज़ल्ट है वो है, पहले था 22, अभी है 20। पहले 81 था, फिर 95 है, फिर 18 है और फिर 19 है। तो ये फ्लक्चुएट होते रहेगा, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगी। कल फिर मिलते हैं एक नई शुरुआत के साथ। थैंक यू।